बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम फ्रेंड्स। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त लाट, बहुत ही खूबसूरत हिरन क्रॉस माशाल्लाह, बकरियां तितली माशाल्लाह, देखे क्वालिटी खूबसूरती नायाब हीरे अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने न्यू वीडियो। इसमें 2-3 ब्रीडर भी मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी सारी खड़े सींगों में माशाल्लाह सारी ज़बरदस्त न्यू लाट न्यू वीडियो बहुत खूबसूरत। और इनके माशाल्लाह 4 बच्चे भी इस लाट में मौजूद हैं और बच्चे भी दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला, प्राइस भी बताएंगे। वीडियो आपने एंड तक देखना है और नंबर मेरा लिख लें 0336 80 56 786 और 0336 80 56 786 मेरा व्हाट्सअप और कॉल नंबर है। जिस भाई दोस्त को चाहिए पूरा का पूरा लाट इंशाल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। 4 बच्चे इस लाट में मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 3 तो उस भाई ने उठाए हुए हैं और चौथा ये बच्चा इस साइड पे भी घूम रहा है। ये देखें ना बच्चे, देखें नस्ल चेक कर लें, क्वालिटी चेक कर लें माशाल्लाह, बहुत प्यारी चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह, खूबसूरत क्वालिटी में अल्हम्दुलिल्लाह जानवर देखें जी माशाल्लाह। न्यू वीडियो है आप सब भाइयों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। 3-3 4-4 बच्चे देने वाली नस्ल है माशाल्लाह, पटेरी तितली हिरन क्रॉस माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं जी। इसमें 2-3 ब्रीडर भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खूबसूरत लाड़ है, बहुत ही ज़बरदस्त और वारे में लाड़ है। जिस भाई दोस्त को चाहिए ना अभी रब्ता कर लें। सजावल गोट फार्म पे ये जानवर मौजूद है इंशाल्लाह ताला, बहुत खूबसूरत है। अभी तो माशाल्लाह ये कम उम्र है इनकी ना, पहले सुबह में ये बकरियां होंगी और या दूसरे सुबह में अभी चंद बकरियां जाएंगी अल्हम्दुलिल्लाह। देखें ब्रीडर भी छोड़े हुए हैं और ये बढ़ता हुआ कारोबार है, ये बढ़ती हुई नस्ल है। अगर आप 30-40 बकरी लेते हैं ये 6 महीनों में आपका 70-80 जानवर बन जाएगा इंशाल्लाह। बाकी आपके सामने रिज़ल्ट देखें, क्वालिटी चेक कर लें, सींग देखें खड़े सींगों में और बहुत ज़बरदस्त लाट माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत। 4 बच्चे छोटे इस लाट में मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बकरी होंगे माशाल्लाह, देख सकते हैं जी। 3-3 4-4 बच्चे देने वाली बकरियां, 3-3 4-4 नस्ल माशाल्लाह देने वाली, एक बकरी बच्चे देने वाली और बहुत ज़बरदस्त फ़ायदेमंद बिज़नेस है, अच्छा कारोबार है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। ये देखें जी माशाल्लाह, टोटल 31 जानवर हैं, 31 जानवर है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास। अभी रब्ता करें जिस भाई दोस्त को चाहिए ना, ये पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी होगी अल्हम्दुलिल्लाह, आप रोज़ी भी करें इंशाल्लाह ताला। बहुत खूबसूरत लाट है, इसमें गबन भी ज़बरदस्त, इसमें काफ़ी सारी गबन बकरियाँ हैं प्रेगनेंट अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें आधी से ज़्यादा प्रेगनेंट गारंटी दूंगा इंशाल्लाह ताला। बाकी कुछ क्रॉस भी हो रही हैं, ब्रीडर भी इसमें 2-3 छोड़े हुए हैं और टोटल 31 हैं। इनमें 4 बच्चे भी मौजूद हैं ना बकरियों के, इनमें 4 बच्चे हैं बकरियों के, वो भी मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पूरा का पूरा लाट देखें अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खूबसूरत और ज़्यादा दूध देने वाली माशाल्लाह नस्लें हैं। ये दूध भी देखें, हवाने देखें बकरियों के और बहुत खूबसूरत कामयाब नस्ल है। पहाड़ी इलाके में जिधर भी आप पालना चाहते हैं सजावल गोट फार्म से आपको हर तरह का जानवर इंशाल्लाह मिल जाएगा। ये देखें जी राजनपुरी, बीतल, अबलग, नागरा, शेरा, कमोरी, पटेरी, हिरन क्रॉस, तितली, ये नस्ल माशाल्लाह, अबलग, बीतल, शेरा, हर नस्ल के जानवर बकरे ईद सीज़न लगाने के लिए बकरे आपको इंशाल्लाह ताला सजावल गोट फार्म से मिलेंगे। नंबर लिख ले, दोबारा भी बता देता हूँ 034572033399, ये भी मेरा नंबर है। ये 2 बच्चे देखें, ये है, तीसरा ये ठहरा हुआ है, 4 बच्चे इसमें मौजूद हैं माशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें और शेयर करें, फॉलो करें सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान। ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त है अल्हम्दुलिल्लाह। 6 महीनों में 3-4 बच्चे फी बकरी भी दे दें, साल में अल्हम्दुलिल्लाह आप 2 मरतबा भी बच्चे दे आपके सामने। ये 31 नहीं होगा आपके पास माशाल्लाह, 200-300 जानवर बढ़ जाएगा। 1200 रुपये किलो गोश्त है, 1000 है, 1200 रुपये आप गोश्त के हिसाब से भी सेल करें अल्हम्दुलिल्लाह, फिर भी आपको रोज़ी मिलेगी। ये वो चीज़ गोश्त वाली नहीं है, ये नस्ल के हिसाब से सेल होती है। आगे ब्रीडिंग के लिए ख़ास क्वालिटी अल्हम्दुलिल्लाह, बढ़ता हुआ कारोबार है इंशाल्लाह ताला। छोटा बच्चे 5-6 हज़ार का मिलता है, लेकिन अब बड़े जानवर हैं खूबसूरत क्वालिटी में। अभी रब्ता कर लें, नंबर मैंने अपने बता दिए इंशाल्लाह ताला। ये पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी मिल जाएंगी आपको। 10-15 चाहिए, 20-30 चाहिए, 31 के 31 चाहिए, अभी रब्ता कर रहे हैं हमारे पास आएँ, कल परसों फार्म पर आ जाए इंशाल्लाह, चीज़ें मिल जाएंगी इंशाल्लाह।